हेलो किसान भाइयों, मेरा नाम है रोहन और हमारे अपने यूट्यूब चैनल के ऊपर आप सब लोगों का स्वागत है। तो किसान भाइयों, आज मैं आपको HDPE पाइप जॉइंडर मशीन बनाकर दिखाने वाला हूं। इस मशीन की मदद से आप किसी भी टूटे फूटे HDPE पाइप को, स्प्रिंकलर पाइप को आसानी से जॉइंट कर सकते हो। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो के अंदर मैंने इसकी पूरी जानकारी आपको दिखाई है और इस वीडियो में मैंने आपको सब कुछ बताया है। सो फ्रेंड्स, चले हम इस वीडियो को शुरू करते हैं।